हाँ मैं हकलाता हूँ, हाँ मैं बोलते बोलते अटक जाता हूँ, सांसें फूलने लगती हैं, बात करते करते मैं दो शब्दों के बीच अटक जाता हूँ, हाँ मैं हकलाता हूँ, रुक रुक कर निकलती हैं बातें मेरी, बोलते बोलते थमती हैं सांसें मेरी, मजाक बनता है हर रोज सुबह शाम, रो रो कर गुजरती हैं रातें मेरी, बातें मेरी दिमाग में बहुत तेज चलती हैं पर जुबान लड़खड़ा जाती है, अक्सर बंद हो जाती है हलक से आवाज और वो मुझे हकला बना जाती है, और जो पल होता है शब्दों के अंतराल में ऐसा लगता है निकल रही है सातों जाने मेरी, यार अब खफा नहीं हूँ तुझसे, यार अब खफा नहीं हूँ तुझसे, कम से कम लोग ध्यान से सुनते तो हैं बातें मेरी, हाँ मैं दो शब्दों के बीच में भटक जाता हूँ, हाँ मैं बोलते बोलते अटक जाता हूँ, सांसें हमने लगती हैं बात करते करते, हाँ मैं हकलाता हूँ, हाँ मैं हकलाता हूँ, हकलाना हकलाता हूँ, अपंग नहीं हूँ ये मेरे खुद का लहजा है, हकलाता हूँ अपंग नहीं हूँ ये मेरे खुद का लहजा है, हकलाना वो सन्नाटा है जो शब्दों शब्दों के अर्थ समझने के बीच आता है, जैसे तुम्हारी कथनी और तुम्हारी करनी के बीच में जो सन्नाटा छा जाता है। वो कहते हैं कि लोगों को समझा नहीं पाऊंगा, वो कहते हैं कि मैं नौकरी का इंटरव्यू नहीं निकाल पाऊंगा, वो कहते हैं कि मैं अभिनय नहीं कर पाऊंगा, वो कहते हैं कि मैं जीते जी मर जाऊंगा, लेकिन ये मेरी भाषा है, ये उस भगवान की भाषा है, क्योंकि जब उसने हमें बनाया तो वह भी था हकलाया, और अगर ये गलत है तो ये बताओ, अगर ये गलत है तो ये बताओ, क्यों दो शब्दों में अलग अलग अर्थ है बनाया, क्यों दो शब्दों में अलग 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 अर्थ है पाया, हकला हूं पर जुबां मेरी सियानी, हकला हूं पर जुबां मेरी सियानी, शब्दों से खेलता हूं अटक कर सही, का से कवि हूं और गा से ज्ञानी।